नमस्कार दोस्तों। स्वागत है आपका हमारे चैनल कायरो क्रैक्स में, जहां पर आपको मिलेंगे दुनिया के सबसे बेहतरीन कायरो प्रैक्टिशनर्स और उनके द्वारा किए गए ट्रीटमेंट। इनकी कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जहां से आप इन्हें डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों, चैनल को बनाने का मकसद एजुकेशन और एंटरटेनमेंट है, तो आप इनमें से किसी भी ट्रिक को अपने आप करने की कोशिश ना करें, क्योंकि ये सभी कायरो प्रैक्टिशनर्स जो हैं वो बहुत ही ट्रेंड और एक्सपीरियंस्ड हैं। तो मिलते हैं वीडियो के अंत में। और आज हमारे साथ हैं थोड़ा बैक में भी है आपको ऐसे यहाँ पे ये 4 और 5 पे। बस बॉडी को आप लो छोड़ दो, आप कुछ नहीं करना है, बस आप लेटे रहो जैसे सोते हैं ना वैसे सो जाओ आप। रख लो आप, फेस को आप डाउन कर लो आप ऐसे बस। बॉडी एकदम रिलैक्स छोड़ देंगे आप। एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, रिलैक्स। एक और, छोड़ेंगे सांस, लूज। एक लंबा सांस लेंगे आप, छोड़ेंगे, लूज। ओके ना? या, या, एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, लूज। ओके। एक और लंबा सांस, छोड़िए, लूज। ओके। वन साइड टर्न होना आपको मेरे तरफ, इधर ऐसे घूमना है। हाँ, थोड़ा कंधे को नीचे लेंगे, कंधे को नीचे, थोड़ा और नीचे, बस। ये कमर को यहाँ लाएंगे, थोड़ा और एज पे, और एज पे, और एज पे थोड़ा, बस। ये एल्बो ऐसे लॉक करेंगे, ये नीचे का पैर सीधा रखेंगे, नीचे का पैर सीधा, या ये हाथ देंगे मुझे, बस ऐसे रखेंगे लूज। एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, बॉडी लूज। वन अगेन, लोअर। ओके, बस और एज पे आएंगे, थोड़ा और किनारे, बस। बस बस आपको बस बॉडी को बस रिलैक्स रखना है। इसे लॉक, एक लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, लूज। स्ट्रेट लेट जाएंगे, ठीक है। सर को बीच में रखेंगे ऐसे, बीच में, बस रिलैक्स। पैर सीधा कर लेंगे। ये थोड़ा प्रोमिनेंट हो रहा है। समटाइम हेडेक होता है क्या आपको? राइट हेडेक? दूध छोड़ देंगे आप, लूज लूज। आपको कुछ नहीं करना है, बस एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, नहीं टूटेगा कैसे। और एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, लूज। वन अगेन, छोड़ेंगे, लूज। एक बार और, बस। एक और लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, थोड़ा और बॉडी को नीचे लाएंगे, थोड़ा और, बस। एल्बोस को नेक के पीछे रखेंगे ऐसे, नेक के पीछे। ओके ना?
स्ट्रेट, ऐसे बस बॉडी। ओके, एक लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, लूज, रिलैक्स। एक लंबा सांस लेना, छोड़ना, एक लंबा सांस, छोड़ेंगे सांस, लूज लूज, वेट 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 वेट। बॉडी को एकदम रिलैक्स छोड़ दो आप, एकदम रिलैक्स, रिलैक्स, रिलैक्स। रिलैक्स, रिलैक्स। अभी छोड़ेंगे, छोड़ेंगे, लूज छोड़ देंगे, पैरों को लूज। अब देखेंगे, जस्ट वेट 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 वेट। इसे लॉक कर लेंगे, पकड़ लेंगे इसको, हाँ, उसे पकड़े रखेंगे, बस लूज, उसे पकड़े रखेंगे, रिलैक्स, ऐसे स्ट्रेट, ऐसे रहेंगे। एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, लूज, स्ट्रेट, थोड़ा अप जाएंगे, अब तो कुछ नहीं, उठना है थोड़ा आपको, बैठना, ऐसे टर्न हो जाएंगे, बस, स्ट्रेट, तो लूज लूज लूज। एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, लूज, लूज रखेंगे, लूज, एक मिनट ऐसे ही रुकेंगे आप, हाँ, ऐसे यहाँ, बस एक मिनट, बस ऐसे ही रुकेंगे, रिलैक्स, लूज लूज, बॉडी लूज, बॉडी लूज। थोड़ा खड़ा होना है मैडम आपको, थोड़ा और आगे, बस यहीं से छोड़ देंगे आप, इसको लूज छोड़ दीजिए, लूज लूज एकदम, बिल्कुल बॉडी को एकदम रिलैक्स छोड़ दीजिए ऐसे, ठीक है, बॉडी को एकदम रिलैक्स, रिलैक्स। एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, बॉडी लूज, ओके, जस्ट वेट, इसे रखेंगे, एल्बोस लॉक, ये फिंगर्स लॉक, या थोड़ा एल्बो, बस इतना भी रखेंगे, बस एक मिनट, यही रहेंगे, मेरे ऊपर लेट जाएगी, चलना नहीं है, लेट जाना है, कमर लूज, एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, जस्ट वेट, या जस्ट वॉक। ये पूरा फेशियल टाइट है मैम, ये वाला। सांस लीजिए मैम, छोड़िए, ये सांस पूरा डीप ब्रीथ, छोड़िए, बस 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 मैम, बस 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 मैम, बस बस बस, सांस पूरा लीजिए अंदर, धीरे धीरे
छोड़ दीजिए, छोड़िए। ओके, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए मैम, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए। ओके, सांस लीजिए, छोड़िए, बस रिलैक्स। सांस लीजिए मैम, छोड़िए, lie down straight मैम। Below here. Breathe in, breathe out. Trust. Breathe in, breathe out. One more time. Breathe in, breathe out. मैम इसके लिए है ना, इस आवाज को सुनने के लिए दोनों आपके पीछे कप लोग, आप यहाँ से जकड़े हो तो आप कैसे क्रिएटिविटी डालोगे उस फेस के अंदर? दैट इज इम्पोर्टेंट। Relax, lock. One more time. Yes, this thrust. Breathe out. Breathe out. Okay, one more time. Breathe in. Breathe out. Okay. फेस उस तरफ करके बैठिए। एक सेकंड मैम, एक सेकंड लेटिए, रिलैक्स लेटिए, बस पैर ऐसे ही रखिए, हाथ रिलैक्स, बिल्कुल बॉडी को लूज छोड़ दीजिए आप। सर यहाँ पे बहुत देर हो रहा है मुझे। यहाँ दबा के देखिए सर, ये वाला दबाइए, ये वाला दबाइए, और नीचे से ये देखिए सर, ये दिस हर्टिंग, दिस इज गैस्ट्रिक इज हियर, पेन इज हियर। सेम दिस साइड अगर हम जाएंगे, वेट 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 वेट, ये दिस इज हर्टिंग, सही। यहाँ आइए, दबाइए, ये आप नहीं दबाएंगे, आप नहीं दबा पाएंगे। सांस लीजिए, छोड़िए। ये फेशिया अगर टाइट होगा ना सर, फर्स्ट ऑफ ऑल गैस्ट्रिक एंड अदर इज द मसल टाइटनेस, तो वो पूरा बैक को हिट करता है। सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, सांस लीजिए, छोड़िए। फेस दैट साइड, सांस लीजिए, सांस लीजिए, डायफ्राम इज टाइट, सांस लीजिए, बिकॉज सर इनका जो पोस्चर है ये कंटिन्यू झुक के वर्क करने वाला रहा है, उसकी वजह से ये वाला एरिया यहाँ का हिस्सा टाइट हो जाता है, दिस वन, जस्ट लंग्स के नीचे वाला हिस्सा। डायफ्राम टाइट होगा तो फिर भी उसका भी प्रेशर पीछे जाएगा। यस, आइए पीछे, वापस आगे जाइए, पीछे आइए, आइए पीछे, आगे जाइए, यस, गो फॉरवर्ड, कंप्लीट, ओके, गिव दिस हैंड, लूज, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, ओके, रिलैक्स, कीप हैंड हियर मैम, जस्ट हियर, इस वाले हाथ को यहीं रखना है, ठीक है। फिंगर को ग्रिप, एल्बो आगे टच कीजिए आपके, और टच कीजिए, पैर वहीं रखेंगे आप, बॉडी को मैं पीछे की तरफ लेके जाऊंगा, ठीक है, पैर वहीं रखेंगे। सांस लीजिए, सांस छोड़िए, पैर वहीं रखिए, पैर वहीं रखिए, ओके, रिलैक्स। एक राउंड वॉक कीजिए, उसके बाद आपको इसी पे बैठना है, दोनों तरफ पैर करके, ये पोजीशन में बैठना है। पहले एक राउंड चलिए, ये इनका पैरासाइनल टाइट है, तो उसके लिए अपन T12 थ्रस्ट ये वाला देंगे स्ट्रेट में, जो अपन जोसेफ सिप्रियानो वाला मेथड है ना, वो
मैट्रेस पे बैठ क्रॉस। ये देखिए सर, ये आउट जा रहा है थोड़ा सा, और मैम जो कंप्लेंट कर रहे हैं ना टेल की, मैम थोड़ा सा नीचे झुकिए, आगे आगे नीचे झुकिए, वेरी गुड, वापस आइए, वापस पीछे आइए, पीछे आइए, पीछे आइए, ओके, आगे झुकिए, पीछे आइए। सर देखिए ये साइड हाई है, ये साइड लो जा रही है, ये मूव हो रहा है यहाँ से, पेन यहाँ आ रहा है मैम, नहीं अभी मेरे को अभी तो अभी और आगे जाइए, झुकिए आगे, आगे झुकिए, हाँ झुकिए, वापस आइए, वापस आइए, वापस आइए, ये वाला हाई है, ये इधर ये ऐसे जा रहा है, वही उसमें दिख रहा है हमें। सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, गेट अप मैम, वापस खड़ी हुई है, नाउ अगेन, यस, fold this one, one more time, okay, lock, दोनों हाथ ऊपर लेके जाइए मैम, ऊपर, नीचे लेके आइए, वहीं से डाउन लाइए, यस, रेस, यस, लेके जाइए, लेके आइए, लेके जाइए। दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें ताकि आने वाली नई वीडियो आते ही आपको पता चल जाए। और मिलते हैं अगले नई वीडियो में। धन्यवाद।